अब जहाँ वाल देखते जाओ ना। अब जहाँ वाल सब देखते जाओ अपना, पीछे सिक्योरिटी वाला भी देख लेना। वो वाला भी बंद करके अपना ऊपर टंकी पानी जाएगा, तुम जाकर नाश्ता बिंदास करो। तो तक टंकी आधी भर जाएगी, फिर आके आर चालू कर देना। अब अगर मोटर का दिक्कत हो तो मोटर से बंद तो होगा नहीं, अब डी चल रहा है तो। और दिक्कत कोई तो फ़ोन मुझे करना, ठीक है।